हाँ सर पक्का है। ये राज्यसभा है, ये लोकसभा है। ये मेरी मेन सजमोहन लड़की जो नौकरी जो है उनका सिटिंग अरेंजमेंट सारा जो है मौका भी बनाते हैं। ओरिजिनल राज्यसभा का यहीं ओरिजिनल राज्यसभा, हाँ जी। इतना बड़ा पवित्र काम आपके हाथों से हो रहा है भाई। कितना समय हो गया है? लगभग गाड़ी समय पे चल रही है आप लोगों की? फुल हाँ। लेवल से कितना? ये लगभग 7.5 मीटर है। सीखते रहिए, क्या क्या कर रहे हो। हाँ, अब काम आएगा।